असम के नौगांव में सांसद प्रदीप बरदली की पोस्टिंग को लेकर राजनीतिक गलियारों में हलचल मचा हुआ है। नौगांव संसदीय क्षेत्र के सांसद प्रदीप बरदली को लेकर शहर के विभिन्न चौक चौराहों की दीवारों पर रातोंरात लगी पोस्टर के मामले को लेकर आज राजनीतिक बाजार गर्म रहा। पोस्टर में लिखा हुआ था कि लॉकडाउन के महामारी के समय नौगांव के सांसद प्रदीप बरदली अपने संसदीय क्षेत्र से गायब रहने के साथ ही जनता की खबर लेने के लिए उनके पास समय नहीं रहा। इस प्रकार की बातों से लगी पोस्टर शहर के मिशन मार्केट, नौगांव महाविद्यालय की दीवारों पर, हेबर गांव के साथ ही शहर के विभिन्न इलाकों में नजर आई। बाद में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने पोस्टर को हटाया। इस पोस्टर को लेकर राजनीतिक गलियारों में तरह तरह के कयास लगाने के सिलसिला जारी है। कांग्रेस ने पोस्टर को लेकर जहाँ भाजपा को आड़े हाथे ले रही है, वहीं भाजपा इस मामले में अभी तक मुंह नहीं खोली है। इस मामले को लेकर जागरूक छात्र समाज के प्रदेश कार्यकारी सदस्य तन्मय नाथ ने कहा है कि इस प्रकार की पोस्टिंग बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन पोस्टिंग में जो लिखा हुआ है वो भी गलत नहीं है, क्योंकि चुनाव के बाद पिछले कई महीनों से सांसद अपने समस्ती में मौजूद नहीं है। उधर इस पोस्टिंग के बाद नौगांव के सांसद प्रदीप बरदली की भी प्रतिक्रिया सामने आ गई है। उनकी प्रतिक्रिया को दिखाते हैं। नौगांव हठाते बड़ आमोदजनक घटना थकिल हठाते बोले पोस्टर लगे मोर विरुद्ध सकुए जाने गोटे पृथ्वी जाने जो फेब्रुआर माह दिल्ली संसद चलिसे बजेट अधिवेशन चलिसे तार मजते गई पे मैं নগাঁৱত গৈ পেলাই মোৰ সমষ্টিবাসীৰ লগত আছিলোঁ। আনকি 15 মাৰ্চলৈকে মই নগাঁৱতে আছিলোঁ, বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্যসূচী হাতত লৈ। তাৰপিছত আকৌ যেতিয়া দিল্লীত আহি আমাৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ সংসদৰ অধিৱেশনত যেতিয়া যোগদান কৰিলোঁ, হঠাতে 24 মাৰ্চৰ দিনাখন সংসদখন স্থগিত ৰখা হয় আৰু লকডাউন ঘোষণা কৰা হয়। বিমান সেৱা বাতিল হ'ল, ৰেল সেৱা বাতিল হ'ল, আনকি ৰাস্তাইদিও যোৱাৰ কোনো উপায় নাথাকিল আৰু আমি সকলো আবদ্ধ হৈ পৰিলোঁ। অৱশ্যে এইটো কথাও ঠিক যে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে বাছি বাছি বিজেপি দলৰ সাংসদসকলক এখন বিশেষ ভাড়া কৰা বিমানেৰে সৈতে, চৰকাৰী বিশেষ ভাড়া কৰা বিমানেৰে সৈতে ৰাইজৰ পইচাৰে এই বিজেপি এমপিসকলক অসমলৈ লৈ যায়। থাকি গ'লোঁ আমি বিৰোধী দলৰ এমপিসকল অসমতে দিল্লীতে আবদ্ধ হৈ, আৰু আমি যাবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। কিন্তু তেতিয়াও মই আমাৰ নগাঁও সমষ্টিৰ অতি দুখীয়া যিসকলে চৰকাৰী সাহায্য পোৱা নাছিলে, গোটেই 3খন জিলাত 20,000 দুৰ্দশাগ্ৰস্ত পৰিয়ালক মই যোৱা এমাহ ডেৰ মাহ ধৰি পেলাই তেওঁলোকক বিভিন্ন প্ৰকাৰে মই সাহায্য কৰি আছোঁ, এইটো সকলোৱে জানে। আৰু অকল সেয়াই নহয়, মোৰ নগাঁও সমষ্টিৰ পৰা প্ৰায় 25-30 হাজাৰ শ্ৰমিক ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰত্যেকটো জেগাতে, প্ৰত্যেকখন ৰাজ্যতে আবদ্ধ হৈ পৰিলে। তেওঁলোকৰ সঞ্চিত ধন নাইকিয়া হৈ গ'ল, তেওঁলোকৰ অৱস্থা পানীত হাঁহ নচৰা অৱস্থা হ'ল, তেওঁলোকে অৰ্ধাহাৰে অনাহাৰে আছিলে। গতিকে মই দিল্লীৰ পৰাই মোৰ নগাঁও সমষ্টিৰ বিশেষকৈ এই শ্ৰমিকসকলৰ লগত সমন্বয় সাধন কৰি তেওঁলোকক বিশেষ ধৰণে বিশেষভাৱে সাহাৰ্য দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিছিলোঁ আৰু তেওঁলোকক অসমলৈ লৈ যোৱাৰ কাৰণেও বিভিন্ন ধৰণে সহায় কৰিছোঁ। সেই কাম মই চলাই গৈ আছোঁ। 19 মে'ৰ দিনাখন মোৰ মিজোৰামৰ মোৰ সতীৰ্থ সাংসদৰ লগত মই ৰাস্তাৰে যেতিয়া অসমলৈ গৈ আছিলোঁ, তেতিয়া 19 তাৰিখে সকলোৱে জানে যে UP বৰ্ডাৰত এটা ভীষণ সমস্যাৰ সৃষ্টি হ'ল। ক্ষুব্ধ শ্ৰমিকসকলে, হাজাৰ হাজাৰ ক্ষুব্ধ শ্ৰমিকসকলে গাড়ী মটৰ ভাঙিবলৈ আৰম্ভ কৰিলে। গতিকে পুলিচে আমাক আকৌ দিল্লীলৈ উভতাই পঠিয়ালে আৰু এতিয়া আমাৰ মোৰ সতীৰ্থসকলে এজন দুজন গৈ অসম গৈ পাইছেগৈ, ময়ো পৰহিলৈ গৈ পেলাই অসম গৈ পামগৈ আৰু যথাৰীতি কোৱাৰেণ্টাইন কৰি পেলাই যিবিলাক ৰীতি নীতি আছে, যিবিলাক বাধ্যবাধকতা আছে, সেইবিলাক পালন কৰি পেলাই মই নিশ্চয় নগাঁওবাসীৰ ওচৰত অচিৰেই গৈ পেলাই মই থিয় দিম। কিন্তু মোৰ এইটোৱে তৃপ্তি যে বিজেপি দলে আমাৰ কোনো MP গৈ পোৱাগৈ নাছিলে, এজন দুজনকৈ এতিয়াহে গৈ পাবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। কিন্তু তেওঁলোকে বাছি বাছি মোকেই তেওঁলোকৰ আক্ৰমণৰ লক্ষ্য কৰি লৈছে, তাত নিশ্চয় কিবা কাৰণ আছে। अचानक हुए लॉकडाउन के बाद से ही उस संसद के प्रतिनिधि के तौर पर मौजूद महेंद्र बोरा कई पंचायतों में जाकर गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को सांसद के द्वारा उपलब्ध कराए गए राशन को वितरण करने में लगे हुए थे और वे तस्वीर दिखाते हैं। सबसे पहले
जब हम लोग का एमपी सर का पार्लियामेंट चल रहा था दिल्ली में, तब फटक से लॉकडाउन अनाउंस कर दिया गवर्नमेंट ने। तो इसी के साथ मतलब सर वहाँ में दिल्ली में फंस गया, विमान सेवा बातिल होने के साथ ही वहाँ में फंस गया, इसीलिए आ नहीं पाया सर। तो सर जब आ नहीं पाया तो हम लोग की होजाई डिस्ट्रिक्ट या नौगांव लोकसभा के अंदर में जितना भी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, सभी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर में जितना भी लीडर लोग है, हम लोग का कांग्रेस का कार्यकर्ता है, सभी के साथ कांटेक्ट में है कि वो सर ने एडवाइस किया तुम जाके वहाँ पे जो खबर है आदमी लोग का हालचाल पूछो कैसा है, कुछ खाने को मिल रहा है कि नहीं। तो सर हर वक्त हम लोग के साथ कॉन्टैक्ट में है, तो इसीलिए सर ने भेजा हम लोग का आके ये सामान देने के लिए, हम लोग इसीलिए आके दिया। और सर का एक ही मकसद है, मतलब गवर्नमेंट का जो स्कीम है वो चावल दाल देने का और आपका 1000 रुपीज़ देने का जो स्कीम है, वो स्कीम जो गरीब लोग तक नहीं पहुँचा, सर ने बार बार बोला कि उन लोग के पास जाओ, तुम लोग जिन लोग के पास मतलब ये गवर्नमेंट का स्कीम नहीं पहुँच पाया उन लोग के पास जाओ, उन लोग को जाके हेल्प करो। सोशल मीडिया को पे देखने को मिल रहा है कि कई लोग लिख रहे हैं एमपी यहाँ पे नहीं है। नहीं देखिए, ये हम लोग ने पहले भी क्लियरिफाई किया था, अभी भी आप लोगों के संवाद माध्यम के जरिए से हम लोग बोल रहे हैं कि सार यहाँ पे नहीं है। हाँ ये बात सही है, सार यहाँ पे नहीं है। सार जो पार्लियामेंट चल रहा था तब फटक से गवर्नमेंट ने वो लॉकडाउन अनाउंस कर दिया कोरोना COVID-19 के लिए, तब सार दिल्ली में फंस गया, सार आ नहीं पाया, जो फ्लाइट कैंसिल हो गया, सब कुछ कैंसिल हो गया, सब सार आ नहीं पाया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सार नहीं आया बोल के किसी का खबर नहीं लिया। सर आप देखिए, आप नौगांव लोकसभा के अंदर जितना भी कॉन्स्टिट्यूएंसी आप लोग खबर लीजिए, ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सर अपना आदमी भेज के गरीब लोग को जितना भी हो सके हेल्प कर रहा है। नौगांव से अजय महतो के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, असम हेडलाइंस न्यूज़।